कैसे पड़े हो बे? इतना काहे खा लेते हो? अपने राजा से ऐसे बात करो। कौन राजा? तुम्हारी इतनी गलती की वजह से तुमको दीवार में चूना लगवा दिया। अबे चुनवा दिया होता हाँ है। वही चुनवा दिया होता। और वैसे तुम हम लोग के राजा कैसे हुए? ज्यादा खाने की वजह से इसका दिमाग खराब हो गया। सही कह रहे हो, लग रहा यही हुआ। राजा के मुंह पे बिल्कुल घोर के अपमान। अबे घोर अपमान। हाँ वही घोर अपमान। अच्छा महाराज आप बताएं हमारे महाराज कैसे हैं आप? अबे तुम्हारा खर्चा कितना है? 2000। तुम सबका? हम सबका मिला के 10,000। और हमारा 20,000। तो राजा कौन हुआ? अरे हाँ महाराज की जय हो।